Hello students, welcome. Good evening. Good evening, welcome back. Okay, is bhaiya there? Good evening, sir. Good evening, students. Anish sir is not there. You can start. Anish sir will join in between. Okay, fine. So this is going live on YouTube, right, today? Yes, sir. It is live. Okay, great. Fine. Thank you, sir. This lecture is always on live on YouTube. Yesterday's wasn't. Yesterday's lecture actually. Okay. I know. Whenever you start lecture, from today onwards, it will live on YouTube. Great. Thank you, sir. Okay, fine. Chalo, students. Let's begin our lecture again. What I'm going to teach today has already been taught yesterday, okay? But the fact that this lecture wasn't live on YouTube yesterday, I'm again going to repeat it today. But for you, there will be something new in today's lecture as well, okay? Even though I'm going to repeat the lecture, there are a few important things that I'm going to teach newly, okay? Which is not going to repeat, and that would benefit you immensely, trust me, okay? So you have to be there in the lecture throughout so that you will get to learn important things on how to approach the NDA or CVS exam or any other defense exam as far as your history, geography, economy, and your current affairs are concerned. Okay? Am I audible and understood clearly? Students? Yes. Okay, great. Chalo then. Today we are going to see what all areas to focus when it comes to CVS and NDA examination. Okay. And we are going to analyze the, you know, recent NDA's question paper. Like 2 days back, we had an NDA examination, and that NDA examination from the point of view of the CAT paper, we are going to analyze in much details. Okay. I'm going to tell you what generalistic topics to study when it comes to CDS and NDA, and then later I'm going to show you that exact questions that came in NDA from our notes directly. Okay, so from generalistic to specific, we are dealing with this lecture from start to end likewise. Okay, so let's begin. See, we in Anish classes, you know, teaches some geography. So whatever subject we teach, we
specifically ask students to focus on some particular areas from where most of the times, you know, the NDA or the CVS examination asks the question, right? वही से जहाँ से ज्यादातर क्वेश्चन पूछे जाने की गुंजाइश होती है वो एरियाज कौन कौन से होने चाहिए, कौन से एरियाज पर आपने फोकस करना चाहिए, ये होता है, ठीक है? देखो ज्योग्राफी का पोर्शन देखेंगे आप तो काफी बड़ा है, हिस्ट्री का देखेंगे तो काफी बड़ा है। एरिया से मेरा मतलब है टॉपिक्स, ये ऐसे टॉपिक्स जो आपको अभी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं, ठीक है सम्यक? एरियाज मतलब टॉपिक्स, कौन से टॉपिक से ज्यादातर क्वेश्चन आते हैं और कौन से टॉपिक पर ज्यादातर फोकस होता है एनडीए एग्जामिनेशन का। देखो ज्योग्राफी वैसे देखा जाता है ज्योग्राफी में यू नो नंबर ऑफ टॉपिक्स है, हिस्ट्री में भी आप देखोगे तो नंबर ऑफ टॉपिक्स है, लाइक वाइज इन एवरी सब्जेक्ट इकोनॉमी वगैरह वगैरह, मगर आपको हर टॉपिक नहीं पढ़ते बैठना है, ठीक है? आपको ज्यादा से ज्यादा अपना जो प्रिपरेशन है वो ऐसा रखना है कि या एनटीएससी भी, मतलब मैं सब सारे डिफेंस एग्जामिनेशन के बारे में बता रहा हूँ, ठीक है? आपको अपना अप्रोच ऐसा रखना है कि आपका टाइम भी बचे और आप एक स्मार्ट स्टडी करें। स्मार्ट स्टडी हम इसी को कहते हैं कि बाबा जितना भी अवेलेबल है मार्केट में मटेरियल या फिर जितने भी सब्जेक्ट्स में टॉपिक्स अवेलेबल है उसमें से हमें वो टॉपिक्स चुनने हैं जिस पर ज्यादा पोटेंशियल है क्वेश्चन आने का, ठीक है? और यही हम हमारे क्लास में ज्यादातर फोकस कराते हैं बच्चों का कि देखो एक कुछ स्पेसिफिक टॉपिक्स है जिस पर आपको फोकस करना है ताकि आपका टाइम भी बचे और आपका स्टडी एक स्ट्रीमलाइन हो, ठीक है? और हमने जो प्रेडिक्शन दिए रहते हैं, हमने जो फोकस पॉइंट दिए रहते हैं, ट्रस्ट मी उससे बाहर ज्यादातर नहीं आता। हाँ ठीक है, एक दो क्वेश्चन आ सकते हैं उसके बाहर, बट इसके बाहर क्वेश्चन नहीं आता। और मैं बताऊंगा कैसे हमने ये जो मैं बात बता रहा हूँ ये कैसे ट्रू है, ठीक है? इस साल का क्वेश्चन पेपर भी एनालाइज करके मैं बताऊंगा आपको, ठीक है? और आप प्रीवियस ईयर के कितने भी कौन सा भी क्वेश्चन पेपर उठा दो इन टॉपिक से बाहर क्वेश्चन नहीं आया होगा, ये भी हम गारंटी दे सकते, ठीक है? सानिया पठान इज आस्किंग मी व्हाट अबाउट सीएससी यूपीएससी। ऑफ कोर्स सीएससी यूपीएससी हैज डिफरेंट कोर्स ऑल टुगेदर, ठीक है? बट सी सीएससी यूपीएससी में जो हेलो हु इज दिस दिस लेट मी म्यूट सी यूपीएससी सीएससी जो है ना इसके लिए थोड़ा सा एक्स्ट्रा एफर्ट देने पड़ते हैं, ठीक है? वो इतना आसान नहीं, मतलब वो इतना आसान नहीं होता से मेरा मतलब ये है कि यूपीएससी सीएससी का जो है जो सिलेबस है या जो उसका अप्रोच है ना वो काफी ब्रॉड है, ठीक है? उसको हम एनडीए की एग्जामिनेशन में या सीरियस में या एनटीएससी में इंक्लूड नहीं कर सकते। यूपीएससी सीएससी के लिए ऑल टुगेदर एक डिफरेंट अप्रोच चाहिए। और अगर आपको यूपीएससी सीएससी के बारे में जानना है तो हम उसका भी एक अलग से लेक्चर रखेंगे, ठीक है? आईएएस आईपीएस के लिए प्रिपरेशन कैसा करना है, वहाँ पर फोकस पॉइंट क्या होते हैं, वहाँ पर क्या रिसोर्सेस आपको यूज करने हैं वगैरह वगैरह, ठीक है? अभी मेरा जो पॉइंट ऑफ डिस्कशन है वो अभी एनडीए सीरियस और अदर डिफेंस एग्जामिनेशन पर है फिलहाल, ठीक है? डिड यू गेट दैट सानिया? इफ यू वॉन्ट मोर इन्फॉर्मेशन अबाउट यूपीएससी सीएससी you can anytime contact to me or to the administration via which you can get information and even you know more students, if more students want such lecture on UPSC CSE separate lecture, that also we will be willing to do, okay? Sure. As of now just focus on what I'm saying about defense examinations, right? Chalo. So, ये देखो ज्योग्राफीज के ये एरियाज है जहाँ पर यूपीएससी या पे यहाँ पर आप एनडीए के एग्जामिनेशन पे देखेंगे प्रीवियस ईयर के, आपको पता चलेगा कि इन टॉपिक से बाहर क्वेश्चन नहीं है इसमें, ठीक है? रिवर्स उनके ट्रिब्यूटरीज को पूछा जाता है, लेक्स के बारे में पूछा जाता है ना, रिवर का ओरिजिन क्या है, उसका पाथ क्या है, मतलब वो वेस्टर्न फ्लोविंग रिवर है या वो ईस्टर्न फ्लोविंग रिवर है, ऐसे मतलब ईस्ट टू वेस्ट बह रही है या वेस्ट टू ईस्ट बह रही है, ऐसा उसका डायरेक्शन पूछा जाता है। रॉक्स एंड मिनरल्स के बारे में पूछा जाता है, वेदरिंग एंड लैंडफॉर्म्स के बारे में पूछा जाता है, राइट? सोलर सिस्टम के बारे में सवाल आता है, ह्यूमन ज्योग्राफी पर सवाल आता है। ह्यूमन ज्योग्राफी में ज्यादातर डेमोग्राफी बेस्ड सवाल आते हैं, जैसे सेंसस, ठीक है? 2011 का हमारा जो लास्ट सेंसस था उसके बेसिस पर सवाल आते हैं कि बाबा सबसे ज्यादा मोस्ट पॉपुलेटेड स्टेट्स कौन सा है, लीस्ट पॉपुलेटेड स्टेट्स कौन सा है। मैं आपको बताऊंगा इस साल के ही एनडीए में कैसा लीस्ट पॉपुलेटेड स्टेट्स पूछा गया था, ठीक है? और ये हमने ऑलरेडी फोकस करके बताया हुआ था कि आपको सेंसस अच्छा करना है, सेंसस पर सवाल मोस्टली हर साल आता ही है, ठीक है? वर्ल्ड ज्योग्राफी में हमने दिखाया था बच्चों को कि कैसे क्लाइमेटोलॉजी आपको करना है, ठीक है? क्लाइमेटोलॉजी का मतलब ये होता है कि क्लाइमेट एट वेरियस प्लेसेस इन द वर्ल्ड, जैसे यूरोप का क्लाइमेट अलग है, ठीक है?
चाइना का ईस्ट इन चाइना का क्लाइमेट अलग है, राइट। सो ये क्लाइमेटोलॉजी जो होता है ये हम सीखते हैं इसमें, है ना। तो ये भी बताऊंगा मैं आपको कि इस साल भी कैसे चाइना के क्लाइमेटोलॉजी पर सवाल आया था, और उसके बाद मैंने हमने बताया कि ओशन और ओशन करंट्स पर आपको फोकस करना है, ठीक है। तो ओशन करंट्स पर भी मैं आपको इस साल भी बताऊंगा कि क्वेश्चन आया है, और इस साल के अलावा नॉर्मली हर साल ओशन करंट्स पर भी सवाल आते हैं, ओके। तो ये हुए ज्योग्राफी के इम्पोर्टेंट एरियाज या फिर टॉपिक्स जिसपे आपको ज्यादातर क्वेश्चन पूछने की गुंजाइश है, और ये हमारे जो प्रेडिक्शंस है वो कैसे सच साबित होते हैं। अगर आपको ये देखना है तो आप प्रीवियस ईयर का कोई भी क्वेश्चन पेपर उठा लो, इन टॉपिक्स पर ही ज्यादातर वो क्वेश्चन बेस्ड होंगे, ठीक है। और आप इस साल का भी अगर क्वेश्चन पेपर उठाओगे तो उस पर भी आपको मिलेंगे, ठीक है। इस साल का क्वेश्चन पेपर में आया है सवाल ह्यूमन ज्योग्राफी पर, जिसमें हम डेमोग्राफी की बात करते हैं, और ओशन करंट्स पर, ठीक है। और ये जो लेक्चर मैं अभी ले रहा हूँ ना आपका, ये लेक्चर मैं ऑलरेडी बहुत दिनों पहले ले चुका हूँ विद द सेम टॉपिक्स। ऐसा नहीं कि नया एग्जामिनेशन हुआ और उस पर जो क्वेश्चन आए हैं उसके बेसिस पर मैंने टॉपिक ऐड किए, नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हमने ये जो टॉपिक पढ़ाए थे हम वही पीपीटी में आपको बता रहा हूँ, इसमें जरा बराबर भी चेंज नहीं है, ठीक है। ऐसा नहीं कि एग्जामिनेशन के बाद हमने टॉपिक इंक्लूड या एक्सक्लूड किए हुए इसमें से, ऐसा बिल्कुल भी नहीं, राइट। यू कैन चेक ऑन इसकी पीडीएफ, इस प्रॉपर पीपीटी, ये प्रेजेंटेशन यू नो अनिस अकेडमी के पास ऑफिशियल वेबसाइट पे देखोगे या फिर टेलीग्राम ग्रुप पर अवेलेबल होगा, जो कि डेट के पहले का है, एग्जाम के पहले। देखो ये क्वेश्चन, देखो ये क्वेश्चन पूछा गया है नेचुरल वेजिटेशन ऑफ साउथ ईस्ट चाइना, है ना। तो जब क्लाइमेटोलॉजी पढ़ते हैं ना हम, तो जब हम चाइना का क्लाइमेट पढ़ेंगे ना ज्योग्राफी में, तो वहां पर हम ये भी देखते हैं कि चाइना क्लाइमेट में किस टाइप का फॉरेस्ट या किस टाइप का वेजिटेशन आता है, ठीक है। तो ये एक सीधा सीधा चाइना क्लाइमेट पे क्वेश्चन था, जिसमें ब्रॉड लीफ एवरग्रीन फॉरेस्ट जो है चाइना में आता है, इसका ये जवाब था, ठीक है। तो क्लाइमेटोलॉजी पर ये सवाल था इस साल में, अभी ये हम इस साल का क्वेश्चन पर एनालिसिस कर रहे हैं, ठीक है। और मैंने इसके बाद बताया था बच्चों को कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट होता है मैपिंग, जहां तक बात ज्योग्राफी की है, ठीक है। इवन दो इंडियन ज्योग्राफी या फिर वर्ल्ड ज्योग्राफी, वो इंडियन ज्योग्राफी हो या वर्ल्ड ज्योग्राफी हो, ज्यादातर फोकस जो है इसका मैपिंग बेस्ड क्वेश्चन पे होता है। और एंड वी वर कंसिस्टेंटली इंसिस्टिंग ऑन टू डीपली एनालाइज द मैप ऑफ इंडिया एंड द मैप ऑफ वर्ल्ड एज वेल, ठीक है। सी मी इन माय करंट अफेयर्स लेक्चर एज अ टीचर ऑफ करंट अफेयर्स, आई यू नो एक्सप्लेन मैप, आई शो मैप टू द एक्सटेंट पॉसिबल, ठीक है। जहां जहां पर न्यूज अगर किसी एरिया की आई है तो मैं उस एरिया को मैप पर बताने का कोशिश करता हूँ। बट आर ज्योग्राफी टीचर्स, बट आर ज्योग्राफी टीचर्स इमरान, आई टूक दिस लेक्चर यस्टरडे ऑल्सो, बट टूडे आई एम टीचिंग यू समथिंग एल्स, आई एम गोइंग मच डिटेल्स, ओके, आई एम गोइंग इन टू मच डेप्थ। यस्टरडे आई टोल्ड यू ओनली ऊपर ऊपर ऐसे, ठीक है, जनरलिस्टिक व्यू आई टोल्ड यू यस्टरडे, टूडे आई एम गोइंग मोर स्पेसिफिक सो दैट यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड वॉट आई एम ट्राइंग टू टीच यू, राइट। So there is a difference between yesterday's and today's lecture, even though it appears to be same, or even though the PPTs are same. Okay, yesterday I was going just, you know, just to look like how our previous lectures help in to you know yesterday's examination. That I was trying to tell in our yesterday's lecture, but today I am going to tell you future course. Okay, ki what all topics you have to focus in order to clear the examination or in order to get extra additional marks in your defense examination, okay. So these are all the topics which you have to focus, okay. So deeply analyze the Indian map, okay, and the map of world. Then world geography ka mapping zyadatar hota hai, world geography par zyadatar question mapping par hi aate hai, yaad rakhna, okay. World geography mein agar koi event ho raha hai to wo event bhi zaruri hai, magar usse zyada zaruri hai us event ka location aur uska mapping, हमें शायद रखना, इस पर क्वेश्चन बनता ही बनता है, ठीक है। जैसे मैंने आपको थोड़ी देर पहले न्यूजीलैंड का क्वेश्चन बताया है ना, कि न्यूजीलैंड कहाँ पे आता है, राइट, मैं आपको बताता हूँ और थोड़ी देर में। उसके बाद हमने कहा है, हमने हमेशा इंसिस्ट किया है कि लोकल विंड्स जो होते हैं इस पर स्टडी करनी है, ठीक है, एंड ओशन करंट्स एज आई टोल्ड यू, राइट। एंड यू विल बी सरप्राइज टू सी हाउ द क्वेश्चंस वर आस्क्ड इन दिस रिसेंट एग्जामिनेशन। दिस न्यूजीलैंड इज considered a part of which of the following island groups, okay, so the answer was the Polynesia, right. So this is the world geography question and purely focused on the mapping, right. So here how our predictions played out, you know,
in a positive manner. See, now you see this exact question. Which of the following Indian states does not share international border with two or more countries? See, while teaching the news of northeastern states, I have always shown this the map of northeastern states, and we have analyzed the states with great detail. And our students who have attended our all the lectures, they will find very easy to answer such kind of questions. Okay, and there you will find Tripura is the state which completely borders only Bangladesh. Okay, and this would be the answer, right? Arunachal Pradesh borders two states, Assam borders two states like Bhutan and Bangladesh, Mizoram borders two states, right? Arunachal Pradesh borders China and Myanmar. So they have asked which of the following state does not share borders with two or more states. So it's Tripura, right? Chalo, ye kon kar raha hai? Great. So this was our point of discussion ki hame kaise focus karna hai yahan par. Theek hai, ye hum रिसेंट जो एग्जामिनेशन हुई है 2020 एनडीए के उसके क्वेश्चन बता रहा हूं मैं आपको. ठीक है बच्चों, राइट. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो. जैसे हमने फोकस किया था कि विंड्स पर आपको फोकस करना है ना, लोकल विंड्स और ओशन करंट पर. वी हैव ऑलवेज एम्फसाइज्ड मोर ऑन दिस विंड्स एंड लोकल विंड्स टॉपिक. ठीक है, सो सी इफ यू सी टू क्वेश्चंस वर आस्क्ड ऑन द सेम टॉपिक दिस ईयर, राइट. सो डेनमार्क इज द कंट्री ऑफ विंड्स एंड यहाँ पर लोकल विंड कौन सा है ये पूछा गया है. ठीक है, कोल्ड विंग पूछा गया है ना, आपको यहाँ पर पता होना चाहिए होगा लू जो है ये कौन सी कोल्ड विंड है या वार्म विंड है, मिस्टल कोल्ड विंड है या वार्म विंड है, चिनू ये कोल्ड विंड है या वार्म विंड है, ये सब आप अपने ज्योग्राफी में पढ़ोगे डेफिनेटली. ठीक है, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि कैसे ओशन करंट्स पर सवाल पूछा गया था. ठीक है, और ओशन करंट को करना है ये हम हमेशा हमारे स्टूडेंट्स को बताते हैं और इनफैक्ट पढ़ाते भी हैं. आपने अगर हमारे लास्ट के कुछ अनस्पीडिया के लेक्चर देखेंगे आप, उसमें आपको पता चलेगा कि ओशन करंट्स पर एक स्पेशल डिस्कशन लिया था दो तीन टीचर्स ने मिलकर. ठीक है, जिसमें अनिस सर थे, जिसमें रिंकू मैम थे, जिसमें अभिषेक सर थे, इन्होंने बहुत अच्छे से इन सारे टॉपिक्स को कवर किया था. एंड आई एम श्योर जिन किसी भी बच्चों ने उन लेक्चर्स को अटेंड किया है उनके लिए इन सवालों का जवाब देना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है. ठीक है, so they will definitely find very easy to tackle such kind of questions provided they have attended all the previous lectures of Anis Academy. Okay, so that's the point we want to make here. Now if you see the part of human geography, I have always emphasized more on the census based question. Okay, so this particular part I have also already taught to our students that see sir, is it is there on Insta profile? Well, I don't have any idea about that. Well, whether it is there on Insta profile or not, but you can edit and check it. Okay, talk to the administration; they will tell you. Okay, they'll guide you. I personally don't have any information on whether this is posted on Instagram or not. Clear? Chalo. But this is already been done, and if you want the administration, contact to the administration, then they will tell you where you will find it. Okay, but it is already there, it is out there in our platforms. Okay, we have not made it newly after the examination. It is already discussed point. Okay, see human geography par humne bola tha ki aapko sirf aur sirf focus demography aur census based question pe karna hai. And surprisingly is saal unhone ek hi sawal pucha tha census based pe, seedha seedha sawal tha. Okay, so here also what we have predicted that came out to be very effective, right? So यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर इन्होंने पूछा है कि least populated states कौन सा है यहाँ पर, right? According to 2011 census. तो आपको याद रखना है कि census पर भी काफी बार सवाल आते हैं, census पर भी काफी बार सवाल आते हैं, ठीक है? तो census topic बहुत अच्छे से करना है कि कौन से state में ज्यादातर population है, कौन सा least populated state है, right? कौन से state में population density सबसे ज्यादा है, ठीक है? तो ये सारे चीजें आपको कर रखनी है. ठीक है, क्योंकि इस पर सवाल पूछा जाता है. हम ये इतना क्यों बताते हैं बताए ना, क्योंकि आपको आपके स्टडीज को स्ट्रीमलाइन करना है, शॉर्ट करना है जितना हो सके. ठीक है, सो आंसर टू दिस यू आर आस्किंग इज पंजाब. ठीक है, बिकॉज महाराष्ट्र इज सेकंड, मध्य प्रदेश हैव वेरी साइजेबल अमाउंट ऑफ पॉपुलेशन, ओडिशा हैव वेरी कंसिडरेबल नंबर ऑफ पॉपुलेशन, पंजाब
also have good population, but compared to these three states, Punjab comes down in the list. Okay, so Punjab is the answer of this question, right? Chalo. Then most focused areas of history. History में सबसे ज्यादा question इन topics से आते हैं जो अभी आपके सामने हैं. Okay? अब हम आपको बताएंगे कि कैसे. देखो आप अगर सीएसई आप जब भी एनडीए के सीडीएस के क्वेश्चन पेपर निकालोगे प्रीवियस ईयर के, ठीक है, सर, सो वी नीड टू रिमेंबर द कंप्लीट डायग्राम ऑफ स्टेट्स इन टर्म्स ऑफ पॉपुलेशन. सो आयुष मिश्रा क्या बोल रहे हैं कि हमें सारे स्टेट का लिस्ट को रिमेंबर करना है क्या इन ऑर्डर टू अरेंजमेंट ऑफ स्टेट्स. देखो इतना मुश्किल भी नहीं है, मैं आपको बताता हूँ कैसे करना है, ठीक है. अच्छा चलो मैं आपको ये बताऊंगा हमारे नेक्स्ट लेक्चर में कि ये कैसे याद रखना है. देखो आपको ज्यादातर पहले तीन इंपॉर्टेंट स्टेट्स याद रखने हैं जो टॉप थ्री में है, ठीक है, और आपको बॉटम थ्री के याद रखने हैं. ओके, ये आपका काम काफी आसान बना देता है. बॉटम थ्री और टॉप थ्री अगर आप याद रखोगे ना तो आपका काम काफी आसान बन जाता है. पिछले क्वेश्चन में आप देखोगे महाराष्ट्र सेकंड नंबर का आता है, ठीक है, मध्य प्रदेश भी पहले पांच या दस में आता ही रहेगा, ठीक है. तो उसमें दो क्वेश्चन में आपके दो ऑप्शन तो ऑलरेडी चले गए, आपको बचता है ओडिशा और पंजाब. अगर आपने लिस्ट को सिर्फ दो या तीन बार भी पढ़ा रहेगा ना तो आपको ये आ जाता है आपके दिमाग में एग्जामिनेशन में कि यार ओडिशा जो है ये काफी ऊपर था एज कम्पेयर टू पंजाब, ठीक है, पंजाब थोड़ा नीचे था. तो ये आप अगर दिमाग में है, आपको पूरी लिस्ट याद करने की जरूरत ही नहीं, आप टॉप थ्री और बॉटम थ्री याद रखो और पूरी लिस्ट को सिर्फ दो बार पढ़ो, एक बार अच्छे से एनालाइज कर लो और दूसरी बार उसको अच्छे से रिवाइज कर लो, पूरा रट्टा मानने की जरूरत नहीं है, ठीक है, फिर भी क्वेश्चन टैगल हो जाते हैं, राइट. पूरा याद कर लोगे तो बहुत बेस्ट है, मगर इतनी जरूरत नहीं है, ठीक है. चलो देखो हिस्ट्री में जो है ना आर्ट एंड आर्किटेक्चर पे बहुत सवाल पूछे जाते हैं, राइट. जैसे आपको आर्किटेक्चर के बारे में पूछा जाएगा, स्कल्पचर के बारे में पूछा जाएगा, आपको बुद्धा के स्तूपा के बारे में पूछा जाएगा, या फिर आपको स्टाइल ऑफ टेम्पल पूछा जाएगा, नगारा स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर, यू नो, विसारा स्टाइल ऑफ टेम्पल वगैरह वगैरह, ठीक है. तो ये सब पूछा जाता है, इस पर भी लगभग हर सवाल कोई ना कोई क्वेश्चन होता है, मगर इस सवाल क्वेश्चन नहीं था. सो अगले साल आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि इस एरिया से क्वेश्चन आएगा, मगर आप प्रीवियस ईयर के मैक्सिमम क्वेश्चन पेपर देखोगे तो उसमें आर्ट एंड आर्किटेक्चर पे सवाल है, ठीक है. किंग्स एंड ट्रैवलर्स पे सरप्राइजिंगली इस साल कोई सवाल नहीं आया, मगर हर साल किंग्स एंड ट्रैवलर्स पे सवाल आता ही है, ठीक है. सो मोस्ट लाइकली इन कमिंग एग्जामिनेशन देयर विल बी क्वेश्चन ऑन किंग्स एंड ट्रैवलर्स, एंड वी हैव अ डेडिकेटेड लेक्चर ऑन किंग्स एंड ट्रैवलर्स इन एनिस अकेडमी, ठीक है. इफ यू टाइप इट ऑन यूट्यूब देयर आल्सो यू विल गेट इट. किंग्स एंड ट्रैवलर्स पे हमने एक स्पेसिफिक डेडिकेटेड लेक्चर रखा था जिसमें हमने इंडिया में जितने भी इंपॉर्टेंट ट्रैवलर्स आए हैं, किस किस राजा के समय वो आए थे, उन्होंने क्या कॉन्ट्रीब्यूशन किया था, ये सारा इन्फॉर्मेशन हमने उस लेक्चर में पढ़ा रखा है, ठीक है. एंड इफ यू वॉन्ट वी विल अगेन यू नो कंडक्ट सच काइंड ऑफ सेम काइंड ऑफ लेक्चर, डोंट वरी अबाउट इट, ओके. सो यू नीड नॉट टू वरी, यू जस्ट नीड टू अटेंड आवर लेक्चर्स, टू बी अटेंटिव इन लेक्चर एंड टू रिवाइज आवर नोट्स, टू स्टडी वेल, ओके. ट्रस्ट मी यू विल बी थ्रू, ओके. यू वोंट फाइंड एनी डिफिकल्टी एज लॉन्ग एज योर गैट इज कंसर्न, राइट. And I'm really sure, I'm very sure, as long as your mathematics and your English is concerned, there also you won't find any difficulties because there are, you know, expert faculties in Anis Academy who teach this kind of subjects, all the subjects. In fact, you would be comfortable, okay? So books and authors pe sawal aate hai. See, revolts and social and political movements, theek hai? This is also another important points, jahan par zyada tar sawal aate hai. जिसे मैं आपको बताऊंगा, इसी साल रिवोल्ट पर सवाल आया था 1857 के रिवोल्ट, ठीक है. और 1857 के रिवोल्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, हमारे इंडिया की हिस्ट्री में भी और एनडीए के एग्जामिनेशन के लिए भी, इसमें भी ज्यादातर काफी बार क्वेश्चन आता है, राइट. सोशल एंड पॉलिटिकल मूवमेंट की जहां तक बात है, यहाँ पर पॉलिटिकल मूवमेंट पे एक सवाल आया है दांडी मार्च पे, ठीक है. दांडी मार्च पे सवाल आया, यहाँ पर काफी इंपॉर्टेंट सवाल इस साल भी आया है. और हमने यहाँ पर बताया था कि लैंड रेवेन्यू सिस्टम को भी आपको पढ़ना है, ठीक है. जैसे जमींदारी या फिर इसको परमानेंट सेटलमेंट सिस्टम कहा जाता है, इस पर भी इस साल सवाल आया है, ठीक है. और जहां तक वर्ल्ड हिस्ट्री की बात है तो अमेरिकन रिवॉल्यूशन, फ्रेंच रिवॉल्यूशन, रशियन रिवॉल्यूशन, इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन, वर्ल्ड वॉर फर्स्ट, वर्ल्ड वॉर सेकंड एंड कोल्ड वॉर, ये सारे इंपॉर्टेंट बन जाते हैं और ये भी हम हमारे लेक्चर्स में पढ़ेंगे,
डोंट वरी अबाउट इट. ठीक है, अभी मैं आपको सिर्फ बता रहा हूँ कि हमें क्या क्या इंपॉर्टेंट है, कौन कौन से टॉपिक्स पर ज्यादा फोकस करना है. ठीक है, ये अभी जर्नलिस्टिक बता रहा हूँ, मगर स्पेसिफिक भी हम देखेंगे बहुत ही जल्द. राइट, देन देखो यहाँ पर मैं बता दूं आपको, क्वेश्चन देखो यहाँ पर आया हुआ है क्वेश्चन परमानेंट सेटलमेंट पे, मतलब जमींदारी सिस्टम पर यहाँ पर सवाल पूछा गया है. राइट, जिस पर हमने ऑलरेडी यहाँ पर फोकस करने के लिए कहा था. रिवोल्ट ऑफ 1857 पर भी सवाल पूछा गया है, जहाँ पे हम हमेशा एम्फेसिस करते हैं कि यहाँ पर ज्यादा फोकस सवाल होते हैं. ठीक है, अब आप इसके बाद देखोगे तो करंट अफेयर्स, जो पर्सनली मैं डील करता हूँ इस सब्जेक्ट से. ठीक है, करंट अफेयर्स में जो है ये सारे इंपॉर्टेंट इवेंट्स आपको कवर करने होते हैं, इंपॉर्टेंट इवेंट्स ऑफ नेशनल एंड इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस. सी, नेशनल इंपॉर्टेंस के इवेंट तो काफी होते हैं, जैसे कौन सी स्कीम आई है, गवर्नमेंट ने क्या स्टेप लिया, आत्मनिर्भर भारत का पैकेज आ गया. राइट, और भी गवर्नमेंट अलग अलग जो स्टेप्स लेती है वो, या फिर कोई इवेंट हुआ हो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यू नो हमारे देश में, तो वो भी सारे यहाँ पर इंपॉर्टेंट होते हैं. उसके अलावा जो इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस के इवेंट होते हैं, ठीक है, जैसे ईरान न्यूक्लियर डील हो गई. राइट, जैसे प्लेन क्रैश हो गया यू नो ईरान का, वो सवाल देखेंगे हम. उसके बाद यूएस तालिबान का पीस डील हुआ, ये जितने भी इंटरनेशनल इवेंट्स होते हैं ये भी हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट होते हैं. ठीक है, और सरप्राइजिंगली यहाँ पर एक इंटरनेशनल इवेंट हमने कवर किया था जिस पर सवाल आया भी था, मैं आपको वो भी बताने वाला हूँ कि कैसे डायरेक्ट सवाल हमारे लेक्चर से हमारे नोट्स से आए हैं. ठीक है, हमारे नोट्स के बाहर करंट अफेयर का सवाल गए ही नहीं. ठीक है, ये मैं रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ कह रहा हूँ, क्योंकि हमारे नोट्स और क्वेश्चन मैं आपको अभी कंपेयर करके बताऊंगा थोड़ी देर में. ठीक है, चलो देन यहाँ पर देखो, नेशनल फिल्म अवार्ड्स, मिलिट्री अवार्ड्स, सिविलियन अवार्ड्स लाइक भारत रत्न, अशोक चक्र, वीर चक्र, नोबेल प्राइज किसको मिला है, ये सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं जो करंट अफेयर्स में हमें कवर करने होते हैं. ठीक है, जो आपका 6 to 7 months का ड्यूरेशन होता है एग्जाम के पहले का, उस ड्यूरेशन में ये जितने भी अवार्ड्स किसी को दिए गए हैं या किसी का नाम आया है तो वो बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है. यस, लेबनन ब्लास्ट भी काफी इंपॉर्टेंट है. राइट, लेबनन ब्लास्ट भी इंपॉर्टेंट है, तो ये ऐसे इंटरनेशनल इवेंट्स भी हम कवर करते हैं. इनफैक्ट लेबनन ब्लास्ट भी हमने हमारे लेक्चर में पढ़ा था, सो नो इशू विद दैट. ठीक है, डू नॉट वरी अबाउट इट, नथिंग इंपॉर्टेंट इज मिस्ड आउट. ठीक है, नथिंग इंपॉर्टेंट इज मिस्ड आउट, आई एम अगेन रिपीटिंग इट. ओके, सो यू नीड नॉट टू वरी एट ऑल. सो मिलिट्री एक्सरसाइज देखो, बोथ अब मिलिट्री एक्सरसाइज पर क्या फोकस करना है, ये हमारे लेक्चर में हमने स्पेसिफिकली बताया था कि कहाँ पर ये होती है और कौन से कंट्री को के साथ हम ये करते हैं. ठीक है, ये दो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एंड सरप्राइजिंगली यू विल फाइंड दिस ईयर दे हैव आस्क्ड 2 to 3 क्वेश्चन ऑन मिलिट्री एक्सरसाइज. ठीक है, एंड सरप्राइजिंगली मोर स्पेसिफिकली दे हैव आस्क्ड लोकेशन एंड द मेंबर स्टेट्स. ओके, एंड वी आर जस्ट व्हाट वी नीड देन, और क्या चाहिए जिंदगी में. इतना अगर आसान अगर आपकी जिंदगी हो रही है आपके क्वेश्चन पेपर्स में कि आपको जो पढ़ाया गया है, आपको जो फोकस करने के लिए कहा गया था, वही अगर एग्जामिनेशन में आ रहा होगा तो आपको और कितना आसान चाहिए करना. राइट, सो दिस इज व्हाट वी आर फोकसिंग मोर ऑन, एंड वी आर आर एक्सपेक्टेशन एंड आर प्रेडिक्शंस आर कमिंग टू. राइट, आई विल शो यू हाउ दिस वे. यहाँ पर देखो, ये एक सवाल पूछा गया था कि थीम क्या है वर्ल्ड टूरिज्म डे. ठीक है, और यहाँ पर अगर आप पिछले नोट्स में देखोगे, यहाँ पर अगर देखोगे तो यहाँ पर स्पेसिफिकली हमने मेंशन किया है पिछले 6-7 महीने के पीरियड में जितने भी डेज होते हैं, वर्ल्ड टूरिज्म डे, वर्ल्ड हंगर डे, इंटरनेशनल टी डे वगैरह वगैरह, उन डेज की डेट और उन डेज की थीम क्या है, ये करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है. ये सेकंड पॉइंट में ही डाल रखा था हमने. ठीक है, और देखो यहाँ पर एक क्वेश्चन भी पूछा गया है सिंपल. ठीक है, अरे आई इनिशियली टोल्ड यू ना, दिस ऑल सिलेबस विल हेल्प यू ऑलमोस्ट ऑल डिफेंस एग्जामिनेशन. ठीक है, ऑलमोस्ट ऑल डिफेंस एग्जामिनेशन, NDA, CDS, SPI जो भी है, इसमें ज़्यादातर आपको ये ज़्यादातर, मगर NDA और CDS के लिए ज़्यादा यूजफुल है, बाकी एग्जामिनेशन के लिए भी ये काम आता है. ठीक है, चलो उसके बाद अगर आप देखोगे तो मिलिट्री एक्सरसाइज पर फोकस करने के लिए क्या है, देखो दो मिलिट्री एक्सरसाइज के बारे में पूछा गया है. यहाँ पर एक के बारे में, यहाँ पर मेंबर स्टेट पूछा गया है, यहाँ पर भी मेंबर स्टेट पूछा गया है, और तीसरा जो क्वेश्चन है मिलिट्री एक्सरसाइज का, वहाँ पे लोकेशन पूछा गया कि ये मिलन एक्सरसाइज कहाँ पे हुई थी. और ये जितने भी एक्सरसाइज मैं आपको बता रहा हूँ ये ऐसे के ऐसे मैंने हमारे लेक्चर में पढ़ाए थे और इसके नोट्स भी है हमारे पास. सो हमारे लेक्चर, हमारे स्टूडेंट्स जो अनिस क्लासेस के स्टूडेंट्स है,
जिन्होंने भी लेक्चर अच्छे से केयरफुली किया था या नोट्स को अच्छे से रिवाइज किया था, उनके लिए इन सवालों का जवाब देना बिल्कुल भी आसान था, ठीक है, बिकॉज दे हैड दिस मटेरियल रेडीमेड एट देयर डिस्पोजल। ओके ग्रेट, अब मैं थोड़ी देर में आपको बताऊंगा कि कैसे। इकोनॉमी का जो एरिया है ना, इकोनॉमी में हमने तो यहाँ पर काफी कम चीजें बताई थी कि कहाँ पे फोकस करना है, ठीक है। इकोनॉमी में ज्यादा डीप डिटेल्स क्वेश्चन, ज्यादा डीप क्वेश्चन नहीं पूछे जाते, ठीक है। फाइव ईयर प्लान्स के क्वेश्चन बहुत बार पूछे जाते हैं, गवर्नमेंट स्कीम्स पर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। और देखो, हमने जिन दो पहले दो पॉइंट्स पर फोकस करने के लिए कहा था उस पर सही क्वेश्चन आए। जैसे ये देखो, फाइव ईयर प्लान्स पे तीन क्वेश्चन आए इस साल, तीन। ओके, एंड आई हैव ऑलवेज इंसिस्टेंट अपॉन फाइव ईयर प्लान्स इन आवर सक्सेसिव लेक्चर्स। स्टूडेंट्स को इस ये जो लेक्चर, ये जो पीपीटी बता रहा हूँ मैं, तब भी बताया था फाइव ईयर प्लान्स बहुत इंपॉर्टेंट है पढ़ना, और उसके बाद भी सक्सेसिव लेक्चर्स में हम हमारे डिस्कस करते थे कि फाइव ईयर प्लान्स कितने इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो फाइव ईयर प्लान पूछा गया था, इट वॉज फर्स्ट लॉन्चिंग विच कंट्री, ठीक है। सो यूएसएसआर से हमने ये कंसेप्ट लिया है फाइव ईयर प्लान्स का। यहाँ पर गरीबी हटाओ कौन से फाइव ईयर प्लान में इनकॉर्पोरेट किया गया था, तो ये फिफ्थ फाइव ईयर प्लान था, ये भी हमने देखा था, ठीक है। उसके बाद फाइव ईयर प्लान पे और एक क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। सो तीन क्वेश्चन फाइव ईयर प्लान पे आया था। उसके बाद हमने कहा था कि आप गवर्नमेंट स्कीम पर भी फोकस किया करो, क्योंकि देखो यहाँ पर इस साल गवर्नमेंट स्कीम पर भी सवाल आया था कि प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना पे, कि ये योजना 2015-16 में लॉन्च की गई थी, इसका एम फिजिकल एक्सेस टू वाटर ऑन फार्म एनहांस करना है, इसका दूसरा एम है टू अचीव कॉन्वर्जेंस ऑन इन्वेस्टमेंट इन इरीगेशन एट द फील्ड लेवल, ऑल द थ्री स्टेटमेंट्स आर करेक्ट, ठीक है। सो डी इज द आंसर। तो ये सारे गवर्नमेंट स्कीम्स भी आपको फोकस करने होते हैं, ठीक है। तो ये तो हो गया जनरल व्यू, ठीक है। अब पॉलिटी में हमने फोकस करने के लिए कहा था इन सारे टॉपिक्स पर। पार्लियामेंट में आप पॉलिटी में जब भी आप पढ़ोगे तो पॉलिटी में आपको कॉन्स्टिट्यूशन के जो हमारे आर्टिकल नंबर 1 to 51 होते हैं ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। आर्टिकल नंबर 1 to 51 में आता है सिटीजनशिप, उसके बाद आता है फंडामेंटल राइट्स, उसके बाद आते हैं फंडामेंटल ड्यूटीज और डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसीज। ये जो जितने आर्टिकल्स हैं ना इन पर, आर्टिकल नंबर 1 to 51, ये आपको करने ही करने हैं, ठीक है। ये आपको पता होना चाहिए कौन से नंबर का आर्टिकल क्या कहता है, राइट। और बहुत मुश्किल बिल्कुल भी नहीं है, बहुत आसान है सारे आर्टिकल्स को याद करना, बहुत आसान है, ठीक है। इसको सिर्फ एक प्रॉपर अटेंशन और प्रैक्टिस और रिविजन की जरूरत है, ठीक है। ये सब आ जाता है आसानी से, और आप इस साल देखोगे कि इसी आर्टिकल में से आर्टिकल नंबर 39 पर सवाल आ चुका है, ठीक है। हर साल कोई ना कोई सवाल होता है इन आर्टिकल्स में, और इस साल जो है आर्टिकल नंबर 39 पर सवाल पूछा गया था। जैसे कि हमने बताया था कि 1 to 51 आर्टिकल आपको करने ही करने हैं, ठीक है। अब मोर देन 300 आर्टिकल्स है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, है ना। मगर हमने कहा कहा आपको फोकस करने के लिए, सिर्फ इन 50 आर्टिकल्स पे, इन 51 आर्टिकल्स पे, और उस पर से ऑब्वियसली शॉर्ट शॉर्ट सवाल पे सवाल आते हैं, और इस साल भी वहीं से आया, ठीक है। तो पूरा कॉन्स्टिट्यूशन याद करने की जरूरत नहीं है, हम जितना बताते हैं या फिर जितना न्यूज में आता है जिस पर ज्यादा फोकस करने की जरूरत है, हमारे टीचर्स आपको टाइम टू टाइम गाइड करते रहते हैं कि कहाँ ज्यादा फोकस करना है। आप अगर उतना ध्यान से पढ़ो, सुनो और उसको तवज्जो दो, तो आपका वैसे भी काम बन जाना है, ठीक है। हमने बताया था कि आपको पार्लियामेंट पे फोकस करना है, ठीक है। पार्लियामेंट कंसिस्ट ऑफ प्रेसिडेंट, लोकसभा एंड राज्यसभा, ठीक है। तो ये जब हम ये पीपीटी पढ़ा रहा था तभी मैंने फोकस करने के लिए कहा था, और आप देखोगे कि इस पर सीधा सीधा सवाल आया हुआ है। ये देखो कि पार्लियामेंट किन चीजों को मिलाकर बनता है, ठीक है। तो हाउस ऑफ पीपल मतलब लोकसभा, राइट। द काउंसिल ऑफ स्टेट्स मीन्स राज्यसभा एंड प्रेसिडेंट, राइट। सो प्रेसिडेंट, राज्यसभा एंड लोकसभा, ये तीनों मिलाकर क्या बनता है, पार्लियामेंट ऑफ इंडिया बनता है। सो आंसर डी इज द राइट आंसर। और हमारा यहाँ पर पीपीटी देखोगे तो यहाँ पर हमने पीपीटी में, मतलब हमने जब डिस्कशन भी नहीं किया, इतना डीप बताया नहीं था, सिर्फ ब्रैकेट में लिखा हुआ था प्रेसिडेंट, लोकसभा एंड राज्यसभा, ठीक है। खैर ये तो इतना, ये काफी वेग है, मगर आपको मैं बताऊंगा कि कैसे बहुत से स्पेसिफिक पॉइंट हमारे लेक्चर में जो हमने डील किए है वो एग्जामिनेशन में पूछे गए, ठीक है। और यहाँ आते हैं अब हमारे हमारे डिस्कशन के नेक्स्ट पॉइंट पर। देखो ये है सबसे इम्पोर्टेंट, अब मैं आपको बताने वाला हूँ अगले 5 मिनट में, ठीक है, कि हमने हमारे लेक्चर में करंट अफेयर्स के कौन कौन से टॉपिक पढ़ाए थे जो डायरेक्टली एग्जामिनेशन में पूछे गए, ठीक है। बच्चों 10 से 11 स्टेटमेंट, 11
11 से 12 सवाल पूछे गए हैं एग्जामिनेशन में करंट अफेयर से, और ट्रस्ट मी मोर देन 80% क्वेश्चंस आर फ्रॉम आर नोट्स. ठीक है, जो 20% बचे हैं ना वो भी इसीलिए बचे हैं क्योंकि यूपीएससी ने वो 6 मंथ पीरियड के बाहर का पूछा था इसीलिए. ठीक है, अगर वो अक्टूबर टू मार्च में अगर पूछते ना तो वो भी हमारे कवर 100% होते थे, और हमारा जो रेशो एक क्वेश्चन पूछने का जहां तक बात करंट अफेयर्स के वो 100% होगा. ठीक है, कोई भी नहीं देगा आपको इतनी गारंटी, राइट, कि आपके क्वेश्चन जो है करंट अफेयर से, जितने भी करंट अफेयर से क्वेश्चन आने हैं वो सारे के सारे लगभग हमारे नोट से आएंगे, ये गारंटी कोई नहीं दे सकता. ठीक है, और हमने भी ये गारंटी नहीं दी, मगर सरप्राइजिंगली हमारे नोट से ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चन आए करंट अफेयर से. ठीक है, समझ में आ गया. सो यू हैव टू ट्रस्ट अस बिकॉज वट वी आर डूइंग इज बेनिफिटिंग आवर स्टूडेंट्स, राइट. चलो मैं बताता हूँ कैसे. देखो यहाँ पर इन्होंने पूछा गया था कि विच ऑफ द फॉलोइंग वॉज नॉट अ पंचशील प्रिंसिपल, राइट. अब ये पंचशील प्रिंसिपल कौन सा नहीं है, इसमें से 5 पंचशील प्रिंसिपल होते हैं. ठीक है, तो इनमें से कौन सा नहीं है ये पूछा गया था, राइट. यस, ऑप्शन सी न्यूक्लियर डिटरेंस नहीं है, राइट. अब देखो ये सवाल का जवाब हमारे नोट्स से डायरेक्ट मिलता है क्योंकि ये मैंने हमारे लेक्चर में पढ़ाया था. और स्टूडेंट्स मैं ये नए नोट्स नहीं दे रहा हूँ, ये हमारे पुराने नोट्स जो ऑलरेडी मैं एग्जाम के पहले बच्चों को सेंड कर चुका हूँ. आपको अगर देखना है तो आप सीधा सीधा ग्रुप पर जाइए, एडमिनिस्ट्रेशन से कॉन्टेक्ट कीजिए. आपको ग्रुप पर एग्जामिनेशन के पहले जो ये नोट्स मैंने भेजे थे वो डाउनलोड करो और उसमें सर्च करो, आपको ये मिल जाएगा. वी हैव नॉट एडेड अ सिंगल वर्ड आफ्टर द एग्जामिनेशन. ठीक है, सो देखो ये हमारे ही नोट्स का कटआउट है जहाँ पर मैंने यहाँ पर आपको पंचशील पैक्ट के बच्चों को हमारे पांचों के पांचों पंचशील पैक्ट दिए हुए थे. अब जिसने भी लेक्चर अटेंड किया था या इसको एक बार पढ़ा था उसको पता था कि कौन सा नहीं है. सो ये एक डायरेक्ट क्वेश्चन हमारे नोट से आया हुआ था. ठीक है, उसके बाद में आपको बताता हूँ ये वाला क्वेश्चन कि विच ऑफ द फॉलोइंग कंट्रीज डज नॉट हैव डायरेक्ट एक्सेस टू द सी एंड ओशन. ठीक है, मैं ये जिस रीजन की बात करें ना, सीरिया, जॉर्डन, अजरबैजान, आर्मेनिया, इस रीजन को मैप पर स्टूडेंट्स को 2 से 3 बार पढ़ा चुका हूँ, एटलीस्ट 2 से 3 बार. इफ यू डोंट आपको अगर नहीं पता लग रहा है तो आप हमारे प्रीवियस स्टूडेंट से पूछ लेना, उनको मैंने कितनी बार ये सारे टॉपिक्स पढ़ाए हैं और ये मैप मैंने उनको पढ़ाया था स्पेशली. ठीक है, और ये मैप पढ़ाते वक्त उनको मैंने स्पेसिफिक बताया था कि कैस्पियन सी से कौन कौन से कंट्रीज बॉर्डर करते हैं, ब्लैक सी से कौन कौन से कंट्रीज बॉर्डर करते हैं, और इस रीजन में कौन सी कंट्रीज लैंडलॉक कंट्रीज है जो किसी भी सी से या किसी भी ओशन से बॉर्डर नहीं करती. और उस वक्त स्पेसिफिकली मैंने स्टूडेंट को बताया था कि यहाँ पे आर्मेनिया एक ऐसा कंट्री है जो किसी भी सी या ओशन से बॉर्डर नहीं करता, ये एक लैंडलॉक कंट्री है. ठीक है, और देखो यही मैप एज इट इज इस पर सवाल आया था. ठीक है, और ये सवाल आपके सामने है जिसका आंसर आपको आसानी से मिल जाता है कि आर्मेनिया ऐसी कंट्री है जिसको कोई भी सी या ओशन से बॉर्डर नहीं होता, राइट. इसके बाद अगर आप देखोगे हमने ये क्वेश्चन पूछा गया था एग्जामिनेशन में इस साल के कि विच ऑफ द फॉलोइंग इज ओल्डेस्ट साइंटिफिक डिपार्टमेंट ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. ठीक है, विच ऑफ द फॉलोइंग इज ओल्डेस्ट साइंटिफिक डिपार्टमेंट ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. ठीक है, तो इसका आंसर है सर्वे ऑफ इंडिया. क्यों, अब ये मैंने क्यों पढ़ाया था, देखो अब ये सर्वे ऑफ इंडिया डायरेक्टली न्यूज में कहीं नहीं था, मगर मैंने फिर भी बच्चों को ये पढ़ाया था क्योंकि सर्वे ऑफ इंडिया जो है ये हमारी प्रिंसिपल मैप इशूइंग अथॉरिटी है, राइट. हमारा जब बायफर्केशन ऑफ जम्मू एंड कश्मीर हुआ था, है ना, जम्मू एंड कश्मीर को जब 2 यूनियन टेरिटरी में बांटा गया था, उसके बाद जो हमारा नया पॉलिटिकल मैप आया था, वो नया पॉलिटिकल मैप जो है किसने पब्लिश किया था, सर्वे ऑफ इंडिया ने. और इसीलिए मैंने स्टूडेंट्स को पढ़ाया था सर्वे ऑफ इंडिया के बारे में 4 पॉइंट्स से. ठीक है, और जब ये हमारे ही नोट्स का कटआउट है यहाँ पे, मैंने स्पेसिफिकली सर्वे ऑफ इंडिया के बारे में स्टूडेंट्स को पढ़ाया था. ठीक है, बिकॉज आई हैड अ गट फीलिंग कि देखो भले सर्वे ऑफ इंडिया डायरेक्टली न्यूज में नहीं है, मगर ये जो है किसी ना किसी करंट न्यूज से ताल्लुक रखता है. जैसे सर्वे ऑफ इंडिया ने नया पॉलिटिकल मैप पब्लिश किया तो हमें जानना लाजमी बन जाता है कि फिर सर्वे ऑफ इंडिया के बारे में हम थोड़ा सा जान लें. इसको हम बोलते हैं बच्चों करंट बेस स्टैटिक. ठीक है, ऐसा स्टैटिक पार्ट, ऐसा कन्वेंशनल पार्ट जो करंट अफेयर्स में कहीं ना कहीं जिसका ताल्लुक रहा हो. और इस पर बहुत इंपॉर्टेंट, इस पर बस सबसे ज्यादा पोटेंशियल होता है क्वेश्चन आने का. ठीक है, और यही हमने किया था हमारे लेक्चर में. और आप इसका अगर थर्ड पॉइंट देखोगे जो मैंने बच्चों को पढ़ाया था कि सर्वे ऑफ इंडिया इज द ओल्डेस्ट साइंटिफिक डिपार्टमेंट ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. देखो ऐसा के ऐसा एज इट इज स्टेटमेंट सॉल्व में एज इट इज कि विच ऑफ द फॉलोइंग इज द
ओल्डेस्ट साइंटिफिक डिपार्टमेंट ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. कितना आसान था हमारे स्टूडेंट्स के लिए इसका जवाब देना, है कि नहीं? और देखो यहाँ पर बात खत्म नहीं होती. नसीम अल बहार, ठीक है, नसीम अल बहार इज अ बायलैटरल नेवल एक्सरसाइज बिटवीन इंडिया एंड विच कंट्री. सो आप देखोगे सिर्फ और सिर्फ दो पॉइंट का नोट्स दिया था मैंने स्टूडेंट्स को इस टॉपिक पर. ये देखो नसीम अल बहार है ना, ये हमारे नोट्स का कटआउट है और मैंने तब बताया था कि इंडिया और ओमान के बीच में ये नेवल एक्सरसाइज होनी है. ठीक है, यहाँ पर ओमान दिख रहा है. तो कितना आसान था, सिर्फ दो पॉइंट में आपको एनडीए के चार मार्क्स मिल गए हमारे, है ना? इतना स्पेसिफिक कोई दे सकता है कि आपको? बहुत कम होंगे. ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है यहाँ पर. इसके अलावा ये देखो कि इन्होंने पूछा है कि इन जनवरी 2020 अ पैसेंजर एयरक्राफ्ट क्रैश इन ईरान, ठीक है, आफ्टर टेकिंग ऑफ फ्रॉम तेहरान इमाम खामेनी एयरपोर्ट किलिंग अबाउट 170 पीपल ऑन बोर्ड. The airplane belongs to which country? है ना? तो ये सवाल था, सीधा सीधा सवाल था. आप देखो मैंने इनको ये एयरप्लेन क्रैश जब हुआ था ना इसकी न्यूज बच्चों को पढ़ाई थी और इसके नोट्स भी दिए थे, राइट? और आप वो मेरे नोट देखो जो दिए थे हमने इनके लेक्चर में. ये हमारे नोट्स है, ठीक है. और इस नोट्स का पहला ही लाइन यहाँ पे बोलता है कि अ यूक्रेनियन इंटरनेशनल एयरलाइन क्रैश, है ना? तो आपने लेक्चर अच्छे से अटेंड किया है या नोट्स पढ़े हैं तो आपके लिए सवाल का जवाब देना कितना स्ट्रेट फॉरवर्ड था. यहाँ पर दिमाग को काफी ज्यादा जोर भी नहीं देना था आपको, ठीक है. सो हियर द आंसर, ये आंसर क्या था फिर? यूक्रेनियन इंटरनेशनल एयरलाइंस, है ना? सीधा सीधा हमारे नोट से क्वेश्चन है, आंसर है. यू आर गेटिंग द पॉइंट, ठीक है. दिस इज वॉट वी आर प्रोवाइडिंग इन आर क्लासेस, ओके, एंड दिस इज हाउ द स्टूडेंट्स कैन हेल्प आउट. अब हमारे क्लासेस के स्टूडेंट्स को कितना ये एक एडवांटेज मिला होगा कि उनके नोट से सीधा सीधा क्वेश्चन आया. ठीक है. हेलो अल्ताफ सर. जी सर. सर इट्स टाइम, आर यू कंक्लूडिंग दिस लेक्चर? सर सिर्फ 2 मिनट्स लेना मुझे, ठीक है. ओके हाँ, मैं और बता दूं, दो ही क्वेश्चन है स्टूडेंट्स. देखो उसके बाद हमने ये बच्चों को पढ़ाया था मिलन एक्सरसाइज के बारे में, ठीक है. ये मिलन एक्सरसाइज का क्वेश्चन पूछा गया है और यहाँ पर लोकेशन पूछा था कि कौन से लोकेशन में ये मिलन एक्सरसाइज होनी है, ठीक है. इसका जवाब था विशाखापट्टनम. हमने पहले ही देखा था कि आपको एक्सरसाइज देखनी है कि कौन सी एक्सरसाइज किस कंट्री के साथ कर रहे हैं और उसका लोकेशन क्या है. तो यहाँ पर लोकेशन पूछा था एंड यहाँ पर देखो हमने ये एक्सरसाइज भी हमने कवर की थी मिलन 2020. तो ये भी सीधा सीधा हमारे नोट्स का कटआउट है एंड इट वॉज टू बी कंडक्टेड एट विशाखापट्टनम. ये भी हमारे नोट्स में पॉइंट दिया होगा, ठीक है. देखो सिर्फ 3 से 4 पॉइंट्स देता हूँ मैं आपको नोट्स में और उसी से सीधा सवाल आता है. कोई भी ज्यादा इन्फॉर्मेशन यहाँ पे हम नहीं देते स्टूडेंट्स को, ज्यादा बर्डन नहीं करते. जितना काम का है उतना हम हमारा विजडम का इस्तेमाल करके लेते हैं कि हमें पता है कि कहाँ से क्वेश्चन आ सकता है और उसी 3 या 4 पॉइंट्स से क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है. सो इट मेक्स योर लाइफ वेरी इजी. अगेन पनामा कनाल के बारे में बताया था मैंने स्टूडेंट्स को, यहाँ पर पनामा कनाल पढ़ाया था कि ये अटलांटिक और पैसिफिक ओशन को कनेक्ट करता है और ये भी स्टूडेंट्स को पूछा गया था क्वेश्चन पेपर में, है ना. तो काफी आंसर इसका भी इजी था, राइट. और फिर गांधी जी का सत्याग्रह के जो टेक्निक्स थे, गांधी जी ने कहाँ अप्लाई किए थे, तो वो साउथ अफ्रीका में किए थे. ये भी हमने स्टूडेंट्स को हमारे इस लेक्चर में पढ़ाया था प्रवासी भारतीय दिवस, जब यहाँ हमने स्टूडेंट्स को पढ़ाया था कि यहाँ से यहाँ इस दिन गांधी जी साउथ अफ्रीका से लौटे थे और उन्होंने जो भी सारे एक्सपेरिमेंट किए थे साउथ अफ्रीका में वो इंडिया में इन्होंने स्टार्ट कर दिए, ठीक है. तो देखिए ये सारे क्वेश्चन डायरेक्टली हमारे नोट्स से आए हुए हैं, राइट. सो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है. अनिस क्लासेस इज प्रोवाइडिंग यू वेरी गुड प्लेटफॉर्म. You know everything which has potential to be asked in the examination. You have to just sit, relax, and you have to just attend the lectures with complete attention, and you have to revise our notes, and that would be enough, right? So with this, I conclude my today's lecture, and I'll see you soon with our current affairs of previous months, which are useful or important from your exam point of view. Okay, chalo then. I'll see you soon. Till then, take care and study well. Faizan sir. Hello sir. Yes sir, you can end the meeting. Okay, thank you sir. Thanks.